हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं सुपर ऑडियो की ओर से आज आपके लिए लेकर आया हूं दो कैसेट डैग सेम मॉडल के। यामा के ब्लैक कलर में कैसेट डैग आते हैं। यामा नेचुरल साउंड कैसेट डैग KXW321। यामा नेचुरल साउंड कैसेट डैग KXW321 दोनों सेम मॉडल हैं। और ये दोनों ही कैसेट डैग ऑटो रिवर्स में आते हैं। डबल कैसेट डैग आपको कैसेट प्ले करने के बाद सिंगल क्लिक से कैसेट की साइड चेंज कर सकते हैं। A to B एंड B to A इसमें आप कर सकते हैं। दोनों की कंडीशन, साउंड क्वालिटी, परफॉर्मेंस सब कुछ सेम है। मॉडल नंबर भी सेम है, फंक्शन सभी सेम है। और अच्छे ये मेरे पास काफ़ी टाइम बाद कैसेट डैग आए। काफ़ी डिमांड आ रही थी इन कैसेट के डैग की। यामा 321 लेकर आइए। तो ये आज मेरे पास काफ़ी टाइम में स्टॉक आए। दो कैसेट डैग बिल्कुल अच्छी मिंट कंडीशन में, साउंड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। ये मेरे पास आए हैं। आप दोनों में से कोई सा भी इसमें से ले सकते हैं। चलिए मैं इसके फंक्शन बताता हूँ, फिर प्ले करके दिखाऊंगा। यहाँ देख सकते हैं मेन पावर ऑन एंड ऑफ स्टैंड बाय के लिए, ये इसके मोड के लिए, डोल्बी BC के लिए, ये एजेक्ट, रिवाइंड, फॉरवर्ड प्ले, ये सर्च, स्टॉप। आप डबिंग भी हाई एंड स्पीड एंड नॉर्मल दोनों कैसेट डैग में इजीली कर सकते हैं। डायरेक्शन सिंगल क्लिक से साइड चेंज हो जाएगी। रीसेट के लिए आप प्रेस करेंगे 0 हो जाएगा। डायरेक्शन, प्ले, रिवाइंड, फॉरवर्ड, स्टॉप, म्यूट, सर्च, रिकॉर्डिंग पॉज, एजेक्ट, ये रिकॉर्डिंग लेवल है। सेम फंक्शन आप देख सकते हैं ऊपर वाले कैसेट डैग में ही दोनों, क्योंकि मॉडल नंबर भी बिल्कुल सेम है। तो चलिए साउंड क्वालिटी चेक कराता हूँ। सेम ही कैसेट प्ले करूँगा सब कैसेट डैग में मैं। करते हैं सॉन्ग प्ले। ये प्ले यहाँ से ये ऑटो रिवर्स। ये ऑटो रिवर्स। स्टॉप, यहाँ से रिवाइंड, देख सकते हैं आप डिस्प्ले में शो होगा। स्टॉप, यहाँ से फॉरवर्ड, स्टॉप, ये प्ले के लिए। यहाँ से करते हैं स्टॉप। ये था डैग A। अब आइए डैग B भी दिखाता हूँ। ये प्ले के लिए। ये ऑटो रिवर्स। ये स्टॉप, ये रिवाइंड, स्टॉप, ये फॉरवर्ड। फुल वर्किंग कैसेट डैग आए और साउंड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दोनों कैसेट डैग की। स्टॉप, ये प्ले। ये ऑटो रिवर्स। ये स्टॉप, बाकी रीसेट यहाँ से हो जाएगा 0। तो चलिए मैं ऊपर वाले एम्पलीफायर में भी कैसेट डैग में कनेक्शन अपने एम्पलीफायर के आपको इसकी भी साउंड क्वालिटी चेक कराता हूँ। गाइस मैंने कर दिए हैं ऊपर वाले कैसेट डैग में एम्पलीफायर के कनेक्शन। चलिए साउंड क्वालिटी चेक कराता हूँ। यहाँ से करेंगे एजेक्ट, ये लगाएंगे। सेम ही कैसेट सब में मैं आपको चला के दिखाऊंगा। ये प्ले के लिए। डायरेक्शन, ऑटो रिवर्स। ये डोल्बी B एंड C, नॉर्मल। ये स्टॉप, ये रिवाइंड, देख सकते हैं डिस्प्ले। ये स्टॉप, ये फॉरवर्ड, स्टॉप, ये प्ले। फुल वर्किंग है दोनों कैसेट डैग।
दिखाते हैं हम डैक भी, ये प्ले। ये स्टॉप और ऑटो रिवर्स, ये स्टॉप, ये रिवाइंड, स्टॉप, ये फॉरवर्ड डिस्प्ले में शो होगा, ये स्टॉप आई थिंक, ये फॉरवर्ड, स्टॉप, ये प्ले। ये स्टॉप। आइए मैं आपको इसकी बैक साइड दिखाता हूँ। देख सकते हैं गाइस, ये इसकी बैक साइड, ये इसका वोल्टेज सेलेक्टर है, यामा मॉडल नंबर KX3W321, ये प्ले के लिए, रिकॉर्डिंग के लिए, सेम यही प्ले रिकॉर्डिंग के लिए यामा मॉडल नंबर KX321, इसके सीरियल नंबर है। दोनों की कंडीशन अच्छी है, देख सकते हैं आप। तो चलिए इनका प्राइस बता देता हूँ गाइस, बहुत रीजनेबल प्राइस में लेकर आया हूँ। इनका प्राइस है 9000 ओनली, 9000 में ऊपर वाला और 9000 में ही नीचे वाला, दोनों में से आप इसमें से कोई भी ले सकते हैं। दोनों सेम मॉडल है, सेम साउंड क्वालिटी, कंडीशन दोनों की बिल्कुल सेम है, परफॉर्मेंस लाजवाब। मैंने आपको प्ले करके दिखाया। और ऑटो रिवर्स डबल कैसेट, वो भी ऑटो रिवर्स में आप एक क्लिक करके साइड चेंज कर सकते हैं। अच्छे कैसेट देंगे यामा के। तो जो भी भाई इंटरेस्टेड है, लेना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन टाइटल में कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सअप नंबर अवेलेबल है, आप मुझे इन्फॉर्म कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू प्रोडक्ट के साथ। थैंक यू।